बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान रेलवे की तकदीर बदलने वाले ML1 मंसूबे का आगाज़। इस मंसूबे के तहत कराची से लेकर पेशावर तक रेलवे को मुकम्मल तौर पर अपग्रेड किया जाएगा। इस मंसूबे के तहत इस ट्रैक को इस हद तक अपग्रेड किया जाएगा कि इस ट्रेन की रफ्तार मौजूदा रफ्तार से दुगना हो जाएगी। ये 1872 किलोमीटर लंबा ट्रैक है। इस ट्रैक और इस सिस्टम की मौजूदा हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है। अब चाइनीज़ हकाम ने पाकिस्तान के साथ मिलकर इस ट्रैक के तमाम टेक्निकल इश्यूज पर बात मुकम्मल कर ली है। इस ट्रैक के हवाले से ग्राउंड वर्क मुकम्मल कर लिया गया है। पाकिस्तान और चाइनीज हकाम ने बैठकर मामला तय कर लिए हैं। इसकी मंजूरी देने के बाद इसको चाइनीज बैंक के हवाले कर दिया गया है, जहां से इस प्रोजेक्ट के लिए फंड इशू किए जाएंगे। ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है जिसकी लागत तकरीबन 9 अरब डॉलर थी, जिसको कम करके तकरीबन 6.8 अरब डॉलर पर लाया गया है। इसके लिए जो कर्ज लिया जाएगा वो चाइना बैंक से लिया जाएगा, क्योंकि इतनी बड़ी रकम कोई दूसरा मुल्क या IMF तो पाकिस्तान को आसानी से देगा नहीं। लेकिन चाइना के साथ इसके मामला तय कर लिए गए हैं। इसकी मुकम्मल रिपोर्ट बैंक को दे दी गई है। बैंक इस पर मुकम्मल वर्किंग करके तकरीबन 2 माह के अंदर मामला तय करेगा और फिर इसके फंड जारी किए जाएंगे। फिर हुकूमत पाकिस्तान इसका टेंडर जारी कर देगी और बाकायदा इस पर काम शुरू कर दिया जाएगा। उम्मीद है कि इस साल के आखिर में अक्टूबर या नवंबर में इस पर काम शुरू हो जाएगा। इस मंसूबे को वैसे तो मुकम्मल होने में 4 साल लगेंगे, लेकिन इसकी शुरुआत ऐसे होगी। पहले जो ट्रैक ज्यादा खराब हैं उनको ठीक किया जाएगा, जैसा कि सिंध के इलाके में ट्रैक बहुत ज्यादा खराब हैं। इनको पहले ठीक किया जाएगा, उसके बाद पूरे मुल्क में इस सिस्टम को बढ़ाया जाएगा। इस ट्रैक और इस ट्रेन के अपग्रेड होने से तकरीबन 2 लाख नौकरियां पैदा होंगी और 50 अरब का सालाना फायदा होगा। इससे मुसाफिरों को बहुत ज्यादा आसानी होगी। कराची से पेशावर तक का सफर तकरीबन 8 घंटों में तय होगा, जो पहले तकरीबन 14 से 24 घंटों में तय होता है। इसकी स्पीड बहुत ज्यादा होगी। इसके मुकम्मल ट्रैक को दोनों साइडों से बाड़ लगाकर बंद कर दिया जाएगा, जिस तरह मोटरवे होता है, ताकि कोई हादसा पेश ना आए। इस पर जितनी भी क्रॉसिंग होगी उनको फ्लाईओवर या अंडरपास से रिप्लेस किया जाएगा। इस ट्रेन का पूरा निजाम ऑटो होगा, जैसा कि कम्युनिकेशन और सिग्नल वगैरह। इस मंसूबे के तहत न सिर्फ ट्रैक बल्कि स्टेशंस, इनका निजाम और ट्रेन को भी अपग्रेड किया जाएगा। इस ट्रेन को कार्गो के लिए बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया जाएगा, जिससे सामान की आमदोरफ्त में बहुत ज्यादा बेहतरी होगी। इस पर खर्च भी कम आएगा, जिससे पाकिस्तान की अवाम के लिए भी रोजगार पैदा होंगे और कारोबार के मौके भी ज्यादा होंगे। मुल्क की इकानमी को भी बहुत ज्यादा फायदा होगा। सबसे अहम चीज, इस ट्रैक को अपग्रेड इसलिए भी किया जा रहा है ताकि कराची से पेशावर तक एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट का सामान की तरसील आसान हो सके, और सामान की तरसील पे जहां बहुत ज्यादा खर्चा होता है उसको कम किया जा सके, जिससे एक्सपोर्टर को बहुत ज्यादा फायदा होगा। ये मंसूबा मुकम्मल होने तक बहुत से रोजगार पैदा होंगे, अवाम को भी फायदा होगा और इससे हुकूमत को भी फायदा होगा। इससे हमारे मुल्क को एक अच्छा रेलवे ट्रैक सिस्टम भी मिलेगा। आप ML1 मंसूबे के बारे में जो भी राय रखते हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मजीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।